अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास एक 14 इंच का टीवी है जी, चाइना का। इसमें फ़ॉल्ट ये है कि इसकी आवाज़ नहीं आ रही, ये आप देख सकते हैं। ठीक है जी, वॉल्यूम मुकम्मल 100 पर है, लेकिन इसकी आवाज़ नहीं आ रही। मेरा नाम मोहम्मद अल्ताफ़ और मेरे चैनल का नाम है अल्ताफ़ इलेक्ट्रॉनिक्स। सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को दबा दें। अब मैं इसको ओपन करके चेक करता हूँ इसमें क्या फ़ॉल्ट है जिसकी वजह से ये आवाज़ का प्रॉब्लम क्या है। इसके स्पीकर ख़राब है या कोई चीज़ और ख़राब है, क्या वजह है जिसकी वजह से इसकी आवाज़ नहीं आ रही। मैंने टीवी को ओपन कर लिया है जी, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। अब मैं इसके गेट के सभी ग्रिप वगैरह उतार कर गेट को उल्टा करके अलहदा स्पीकर लगा कर चेक कर लेता हूँ क्या ये इसके स्पीकर ख़राब हैं या हमारे ये क्या फ़ॉल्ट गेट में फ़ॉल्ट है। ठीक है जी, स्पीकर वगैरह लगा कर मैं चेक कर लेता हूँ। ये अब मैंने इसमें अलहदा स्पीकर भी लगा कर चेक किया, लेकिन उसके बावजूद इसकी आवाज़ नहीं आ रही। ठीक है जी, ये मैंने अलहदा स्पीकर लगा लिया। अब हमने ये चेक करना किट में ये क्या फ़ॉल्ट है जिसकी वजह से ये अब हमारी टीवी आवाज़ नहीं दे रहा। ये इसका ऑडियो आईसी लगाया गया है, ये वाला। ठीक है जी, ये इसे इसका ऑडियो आईसी का है, ये इसका स्पीकर के जैक हैं जी। अब हमने ये चेक करना क्या इसको वोल्टेज वगैरह भी मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे। ये इस पिन पर इसको वोल्टेज मिल रहे हैं। ठीक है जी, इसको 17 वोल्ट मिल रहे हैं। ठीक है, इसको 17 वोल्ट मिल रहे हैं, लेकिन अब हमारी ये क्या ग्राम भी दे रहा है कि नहीं। ये ऐसे इसको ग्राम ये दे रहा है। इसका मकसद है कि हमारा ये आईसी ठीक काम कर रहा है। ठीक है जी, ये ऐसे करने पर आवाज़ आ रही है स्पीकर से। ठीक है जी, इसका मकसद तो ये है कि अब हमारा आईसी तो ठीक काम कर रहा है, लेकिन इसके आगे प्रॉब्लम है। अब हमने ये चेक करना है कि आगे से हमारा ये क्या प्रॉब्लम है इसमें। अब हमने ये करना है कि इसकी ये जो ग्राम वाली लाइन है, इसको हमने ये आगे से चेक करके जाना है ये हमारी कहाँ पर जा रही है, कहाँ से ये ब्रेक है, लाइन ब्रेक है, किट ब्रेक है, क्या प्रॉब्लम है। ये आगे इसका ये वाला जंगल नहीं काम कर रहा जिसकी वजह से इसकी आवाज़ नहीं आ रही। ठीक है, क्योंकि ये ऑडियो वीडियो पर लगाया गया, ये आप देख लें। ये इसकी ग्राम इस जगह पर आ रही है। ठीक है, इस जगह पर भी आ रही है। ठीक है, इसके आगे ये हम ऐसे चेक करते जाएंगे, इस जगह पर भी आ रही, लेकिन इस जगह पर नहीं आ रही। अब हमने ये चेक करना क्या हमारी ये नीचे जो रेजिस्टेंस लगी हुई है क्या ये ख़राब है, क्या प्रॉब्लम जिसकी वजह से ये इस जगह पर एक तरफ तो इसमें ग्राम आ रही है। ठीक है जी, इसमें ये अब चेक कर ले, एक तरफ ग्राम आ रही है। ठीक है, लेकिन ये दूसरी तरफ नहीं आ रही। ये इसको मैं शॉर्ट करने लगा हूँ प्लाट से, ये आप देख लें इसकी आवाज़ आने लगी है। ये दोनों पॉइंट मैंने इसको शॉर्ट किए। जैसे मैंने इसको प्राड की मदद से शॉर्ट किया है, ये इसकी आवाज़ आने लगी है। अब हम किट को दूसरी तरफ से चेक करते हैं क्या इसकी रेजिस्टेंस डेड हो चुकी है, क्या प्रॉब्लम है इस रेजिस्टेंस में। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसकी जगह ये वाली इसकी किट गल चुकी है, इसके ये पार्ट्स गल चुका है। ठीक है जी, ये आप देख लें, ये इस जगह से इसकी रेजिस्टेंस ये ख़त्म ऊपर गिर चुकी है। ठीक है, दोनों पॉइंट पर जंग लगा हुआ था, वो गिर चुकी है, जिसकी वजह से इसकी आवाज़ नहीं आ रही। अब हम इसकी जगह पे कोई हल्की सी वैल्यू की रेजिस्टेंस भी लगा सकते हैं, वरना इसको शॉर्ट भी कर दें तो अब भी कोई प्रॉब्लम नहीं, चल जाएगा। ठीक है, इस जगह पर कोई भी रेजिस्टेंस लगा सकते हैं, थोड़ी वैल्यू की, कम वैल्यू की, ज़्यादा की नहीं। ज़्यादा लगाएंगे कि इसकी आवाज़ कम हो जाएगी। ठीक है जी, ये इस जगह पर मैं अब रेजिस्टेंस लगाने लगा हूँ। ये अब आप देख सकते हैं मैंने इस जगह पे ये रेजिस्टेंस लगा दी है। ठीक है जी,
मैं आपको दूसरी तरफ से भी दिखा देता हूँ। ये मैंने 1 के एक रेजिस्टेंस लगाई है, ये आप देख सकते हैं मैंने ये रेजिस्टेंस लगा दी है। इसकी वैल्यू है 1 के, भूरा से लाल। ठीक है जी। अब इसको मैं पावर देकर चेक करता हूँ क्या आप ये हमारा मुकम्मल तौर पर वर्क कर रहा है या रेजिस्टेंस लगाने से कोई प्रॉब्लम है इसमें। साल की पहली मुल्की पोलियो से बचाव मुहिम कल से शुरू होगी। अब इसकी आवाज़ मुकम्मल तौर पर ठीक आ रही है जी। ज्यादा बच्चों को हिफाजती खतरे। अगर इसमें हम हल्की से ये फ़र्क पड़ेगा, आवाज़ में ज़्यादा नहीं पड़ेगा। ठीक है जी, इस रेजिस्टेंस लगाने से तहरीर है। ये आप देखते हैं, अब इसका वॉल्यूम भी काम कर रहा है, बनाई गई है। नज़ीर खान, ये आवाज़ डाउन हो रही है और इसका खुद का स्पीकर भी अब चल रहा है जो पहले नहीं चल रहा था। ठीक है जी। अब ये इसके अपने स्पीकर चल रहे हैं, उनकी आवाज़ आ रही है। ठीक है जी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा जी। अल्लाह हाफिज़।